सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल फ्यूल इंजेक्टेड इंडियन। मैं हूं आपका होस्ट अंकुल सिंह और आज हमारे पास में हमारी CBR 650F। राइट नाउ अ ब्यूटीफुल सनसेट इज़ हैपनिंग। तो मैंने सोचा यार बहुत दिन हो गए हमारी CBR अपने चैनल पे नहीं आई है, तो इसके लिए हम लोग आए हुए हैं अपनी फेवरेट स्ट्रेच ऑफ रोड पे। तो आज थोड़ा राइड लेंगे अपनी बाइक की। तो टॉकिंग अबाउट द बाइक, थोड़ा बहुत मैं आपको बता देता हूँ। 649cc इनलाइन 4 सिलेंडर, 82 हॉर्स पावर एंड 63 न्यूटन मीटर्स ऑफ मैक्सिमम टॉर्क। SC प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट लगा हुआ है। आपको एक बार एग्जॉस्ट की साउंड सुना देता हूँ बिफोर द राइड। ये सुनिए, बहुत ही लाउड साउंड है। चलो बिना किसी देरी के बैठते हैं बाइक पर एंड मज़े लेते हैं इस रोड के। लेट्स गो। टहला रहे हैं, बाइकें भी उल्टी चल रही हैं रोड पे। बट हम तो मज़े करने निकले हैं। आहा, क्या कॉर्नरिंग है यार। इतने दिन बाद में आज CBR को कर्व्स में ले जाते हुए। पीछे वाले टायर की ग्रिप ख़त्म हो रही है तो उसको चेंज कराना है बिना इंडिकेटर के मुड़ते हुए। भाई क्या बोले, कुछ मत। मारता है ना यार, ये देख रहे हो एग्जॉस्ट। आगे ब्रेकर है। पावर डिलीवरी मुझे बहुत पसंद है। मतलब आई एम इन लव विद द पावर डिलीवरी ऑफ दिस बाइक। इतनी लीनियर है और इतनी स्मूथ है दैट यू डोंट फील सडन जर्कीनेस इन द थ्रॉटल। आप थ्रॉटल दोगे आराम से इसका एक्सेलरेशन आएगा। बहुत प्रिडिक्टेबल रहती है, तो आप उस हिसाब से इसको हैंडल भी अच्छा कर पाते हो। द विंडशील्ड इज़ वर्किंग, द वाइजर इज़ वर्किंग वेरी गुड। मतलब मैं यहाँ पे देख सकता हूँ, यहाँ पे मेरा हाथ देखिए आप, और यहाँ देखिए ये यहाँ पे हवा सी फील हो रही है इतना। इट कम्स अबव माई हेड, बहुत अच्छा लग रहा है। ये अच्छा काम कर रहा है वाइजर अपना। और वो एग्जॉस्ट नोट बिल्कुल MotoGP की फील दे देता है। ऊपर चलते हैं बिकॉज आई लव दैट रोड। एंड लुक एट द सन यार, माय गॉड दैट्स ब्यूटीफुल। नाउ दैट्स अ गुड रोड।
रिफ्रेशिंग, मज़ा आ गया। आई होप यू ऑल्सो एंजॉय द वीडियो। आपको भी उतना थ्रिल आ रहा हो जितना मुझे आ रहा है इस रोड पे। आई लव दिस कॉर्नर्स। Unfortunately, that's the end of my favorite stretch of road. सनसेट हमारे पीछे पहुंच चुका है। अब एक बार आप लोग को सनसेट फिर से दिखाते हैं। गाड़ी बंद। अमेजिंग बाइक। That's our sun over there। अभी बादल थे कुछ उसके सामने, अब नहीं है। बट यार इसको चला के मज़ा आ जाता है, बिल्कुल माइंड रिफ्रेश, सांसारिक दुविधाओं से दूर। That's it for today's video guys। अगर आप लोगों को पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करिएगा, जैसा भी फील हुआ हो कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा। एंड अगर आप नए हैं चैनल पे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो दिस वाज माय CBR 650F। आज की वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आप लोग से अगली वीडियो में। कोरोना वापस आ चुका है तो प्लीज़ रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करिए लॉकडाउन के, एंड जो भी हमारा कर्फ्यू लग रहा है रात का उसको फॉलो करिए। मास्क लगाइए, डोंट रिमूव योर मास्क। होता क्या है, हम लोग कहीं पे भी एंटर करते हैं तो हम लोग एंट्री के टाइम पे तो मास्क लगाते हैं बिकॉज दैट इज़ कंपलसरी, बट अंदर जाते ही हम लोग मास्क हटा देते हैं। तो ऐसा ना करिए बिकॉज आर सेफ्टी इज़ इन आर हैंड्स। तो नाउ गाइज आई विल बी साइनिंग ऑफ। ड्राइव सेफ, ड्राइव सेंसिबल। टेक केयर गाइज।